good one. You go first. नहीं नहीं मैं ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट मुझे ज़्यादा अभी इसलिए नहीं मिले क्योंकि मैंने ज़्यादा लोगों को बताया नहीं, पर उसमें मज़े की बात यह है कि अचानक जो कॉम्प्लीमेंट्स मिलते हैं वो ऐसे सरप्राइज कॉम्प्लीमेंट्स मिलते हैं, हमें पता ही नहीं था आप इस शो में हैं, अचानक आप इस शो में आ गए, आपने किसी को बताया नहीं। मैं रूपांतर कर रहा हूँ, एक किसी ने मुझे मैसेज भेजा जिसमें उसने कहा कि ये ऐसा लगा जैसे डिश डिश के ऊपर तड़का जो है वो आपका कैरेक्टर है। सो यू नो फॉर एन एक्टर दैट्स अ ग्रेट थिंग टू शेयर कि यू नो किसी को लगे कि आपका फ्लेवर इतना इतना स्ट्रांग था कि उसने डिक्टेट किया प्रीटी मच द कोर्स ऑफ इवेंट्स। बट आई एम श्योर ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट्स द ब्यूटीफुल लेडीज वुड हैव गॉटन बिकॉज़ दैट्स व्हाट द शो इज अबाउट। बिगेस्ट कॉम्प्लीमेंट आई थिंक प्रोबेबली दैट when they read the book they imagined Rivana exactly like how it came on screen. So as somebody who's adapting a book, it was a big compliment that I did the character correctly. So I think probably that would be it. That's I was not approached. I auditioned with a big line of people in a room, and when I got the call about being shortlisted, I spoke to our wonderful showrunner, Mr. Goldibel, and we were sitting with the author as well, Mr. Novaneel Chakrabarty. And I got all the information about the story and the script, and I found it very interesting. And from then we went ahead with it. Goldie ke saath main pehle kaam kar chuka hoon, and bahut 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 dostana professional relationship hai. Aur jab aap kuch aisa kar chuke hote hain jo successful hota hai, to dobara kaam karne ka ek man hota hai aapko. क्योंकि वो आपकी पिछली वाली मेमोरी एक बहुत सक्सेसफुल प्लेजेंट मेमोरी होती है। तो मैंने गोल्डी ने बुलाया और उन्होंने कहा ये कैरेक्टर एक्चुअली किताब में नहीं है, और ये शो है जो हम किताब के ऊपर बना रहे हैं, पर किताब में ये कैरेक्टर नहीं है। और ये कैरेक्टर मैंने सोचा है, और जब से मैंने सोचा है तो दो तीन चेहरे मेरे नज़र के सामने थे, उसमें से एक तुम्हारा था, एंड मैं चाहता हूँ कि तुम ये करो। मैंने कहा पर गेस्ट अपीयरेंस है और आप क्या चाह रहे हैं। और उन्होंने जब मुझे उस कैरेक्टर के बारे में बताया और उसके डायनामिक्स बताए, तो उसकी एक बोल्डनेस थी, एक स्ट्रेंथ थी जो मुझे लगा कि बहुत मज़ेदार होगी प्ले करने के लिए। और कभी कभार नंबर ऑफ सीन्स इंपॉर्टेंट नहीं होते, उन सीन्स में उसकी कहानी बयां करना इंपॉर्टेंट होता है, और आई थिंक वो एक चैलेंज था और हमने बहुत मज़े से किया। एंड I think jitni cheeze maine aaj tak ki hain usme ye shayad ek mukhtalif alag cheez rahegi hamesha. I didn't have a lot of time to process it. I was very excited and thrilled, and then I exhaled, and then we started rehearsals. So I didn't have quite a moment to it was incredibly challenging to play Rivana because I am nothing like Rivana at all. I don't make any of her decisions, and I don't agree with a lot of the things she's done, but I think it was a lot of fun to take my own head off of my body and try to understand Rivana completely. And by the end of the shoot, I was her and she was me, and it was quite an immersive experience. Preparation was reading all the books for me. I had to read all three to understand the arc of the story. So I did that. I had a lot of conversations with my director, Farooq Kabir, and our showrunner, Mr. Goldibel, about how we can take this character all the way through according to the novel. So for me it was reading the books for sure. मैं तो इसकी preparation बहुत सालों से कर रहा हूँ, so जब आप ये show देखेंगे तब आपको मेरा ये जवाब समझ आएगा। It's incredible. There are so many opportunities happening in India right now. I came at a really good time. There's auditions every single day for incredible stories, and they're varying across several different genres and platforms. So it's the best time to be an actor here, I think. You know, main kafi time se kaam kar raha hu, and maine hamesha se thoda hamesha wahi kaam chuna jo mujhe excite, jo sunne mein excite kiya jisne mujhe. Main hamesha aisa sochta hu ki ye role kya main dekhna chahunga, agar is role ka main viewer hona chahunga to hi मुझे हक है कि मैं अपनी ऑडियंस या अपने फैंस को कहूँ कि आप ये शो देखिए। अगर मैं खुद देखना चाहूँ तो ही मैं उनसे कहूँ, और मैंने हमेशा यही सोच के अपने रोल्स चुने। कभी कभार वो टेलीविज़न पे बिल्कुल फैमिली ड्रामा वाले रोल्स चुनते वक्त भी मेरा ट्रैक नॉर्मल वाला नहीं है, इसलिए चुना। और डिजिटल प्लेटफॉर्म पर वो वेरिएशन दिखाना या वो वैरायटी करना या
आज तक जो आपकी इमेज बनी है उसे तोड़कर कुछ नया करने का जो मौका है वो पहले नहीं था और अब है. एंड सो इट्स अ रिफ्रेशिंग चेंज, इट्स अ वेलकम चेंज, इट्स समथिंग दैट वाज नीडेड, बिकॉज अदरवाइज हमारा जो एंटरटेनमेंट था उसका सुर बहुत बंद गया था और उस किस्म की प्रोग्रामिंग बहुत बंद गई थी और बहुत सारी हमारे यहाँ की ऑडियंस सिर्फ फॉरेन टेलीविजन देख रही थी उस किस्म के एंटरटेनमेंट के लिए. नाउ दैट इज बीइंग मेड हियर वी हैव इंडियन कंटेंट दैट केटर्स टू दिस ऑडियंस. तो एक बल्क ऑडियंस जो है वो अब एक किस्म का एंटरटेनमेंट देखती है, एक दूसरी किस्म की ऑडियंस दूसरा किस्म का एंटरटेनमेंट देखती है, एक अर्बन ऑडियंस दूसरी किस्म का एंटरटेनमेंट देखती है. एंड आई थिंक सबके लिए अलग अलग किस्म का कंटेंट होना ही यू नो नीड ऑफ द आवर. एंड आई एम रियली थ्रिल्ड दैट्स हैपनिंग. या ऑफ कोर्स वॉच द शो. यू नो इट्स अ रियली थ्रिलिंग टेल, बट मोर देन दैट इट्स इनक्रेडिबली रिलेटेबल. आई थिंक देयर्स पीसेस ऑफ एवरीबॉडी इन ऑल ऑफ द कैरेक्टर्स एंड it's a wild ride and it's bingeable and it's fun and it's free, so you should watch it today right now. nahi aap sab log jo ek bahut acha bana hua, hum bahut sare western series ke bare mein ye baat dekh ke kehte hain ki you know is type of shows hamare desh mein nahi bante. ye this is one of those a genuine indian product jo ek bahut acha thriller hai. it's a psychological thriller, it's got its elements. it's आप एक बार देखना शुरू करेंगे तो आप शायद रुक नहीं पाएंगे. तो जब आप देखना शुरू करें तो थोड़ा वक्त रखिएगा. एग्जैक्टली. एंड लाइक शी सेड, फ्री है तो देखिए और लोगों को बताइए और देखकर और लोगों को बताकर फिर वापस हमें जरूर बताइएगा कि सबको कैसा लगा.